तो अगर आप देख पाओ ये टूटा हुआ हिस्सा है, तो इसका हाल देखो भाई, ये तक बाहर आ जा रहा है। अगर मैं आपको दिखा पाऊँ, ये देखिए, ये तक बाहर आ चुका है। इसके हाल देखिए, ये देखो, यहाँ से ये गायब ही हो गया है और टूट के इसके अंदर जो पीच कसने वाले हैं ये उखड़ के बाहर आ चुके हैं। और अगर मैं इसका स्क्रीन पैनल निकाल के दिखा पाऊँ तो देखिए, इतना टफ होता है इसकी डिस्प्ले निकालना, ऐसा लगता है डिस्प्ले ना टूट जाए। तो ये देख पाएंगे, ये टूट के कुछ इस तरह लगा होगा। अब टूटने के बाद ये हाल है, तो इसी को हम रिपेयर करने वाले हैं।